उसके बाद है मोड्स ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेशन, तो वॉल्यूम मोड है और प्रेशर मोड है। वॉल्यूम मोड मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था कि इसमें क्या होगा, टाइडल वॉल्यूम और रिस्पायरेटरी रेट वो फिक्स्ड होंगे, कांस्टेंट होंगे, हम सेट करेंगे, फ्री सेट होंगे। और साथ में कौन सी चीज़ वेरिएट होगी या चेंज होगी, तो प्रेशर यहाँ पर अकॉर्डिंग टू वो जो हमने पहले बताया थे कि 2 फैक्टर्स है उसी के हिसाब से चेंज होंगे। प्रेशर मोड में क्या है, तो बिल्कुल इसके अल्टरनेट में ले लें। अल्टरनेट में इस तरह है कि यहाँ पर क्या होगा, अब जो प्रेशर है वो फ्री सेट होगा और जो टाइडल वॉल्यूम है वो वेरिएट करेगा अकॉर्डिंग टू द पेशेंट सिचुएशन, या जो 2 फैक्टर्स थे उसी के हिसाब से टाइडल वॉल्यूम है वो चेंज होगा। वॉल्यूम कंट्रोल में अब फर्दर आते हैं सब टाइप, तो असिस्ट कंट्रोल उसमें आ गया और सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेटर आ गया। अब असिस्ट कंट्रोल मोड है, तो असिस्ट कंट्रोल मोड में इस तरह है, नेम से जाहिर है कि असिस्ट कंट्रोल मोड मीन के फुली जो है ये असिस्ट करता है और कंट्रोल करता है पेशेंट के ब्रीथिंग को या रिस्पायरेटरी जो मैकेनिज्म है उसको। तो इसमें इस तरह होता है कि प्रीसेट फ्लो रेट होता है और टाइडल वॉल्यूम होता है। यहाँ पर पेशेंट वो क्या करता है, जो स्पॉन्टेनियस ब्रीथ होता है ना वो भी हम कंट्रोल करते हैं। तो एसएमयू और इसमें मेन डिफरेंस ये आता है कि यहाँ पर जो पेशेंट के स्पॉन्टेनियस ब्रीथ हो गए और इसके अलावा जो मैंडेटरी ब्रीथ हो गया, तो दोनों को जो वेंट है वो असिस्ट करता है और जो प्री सेट पैरामीटर्स है वो डिलीवर करता है। यहाँ पर पेशेंट जिस तरह ही वो क्या इनिशिएशन ऑफ ब्रीथिंग करता है तो जो वेंट है वो ट्रिगर हो जाता है और जो प्री सेट पैरामीटर्स हमने वेंट में डाले हैं वो डायरेक्टली पेशेंट को डिलीवर कर लेता है। यहाँ पर इस तरह है, कह रहे कि अगर फॉर एग्जांपल पेशेंट वो अपनी ब्रीथिंग की जो इनिशिएशन कर रहा हो, अगर वो उसकी रेट जो है वो हायर हो सकती है इन द प्रीसेट नंबर ऑफ ब्रीथ पर टाइम, तो यहाँ पर ये बात कर रहे हैं ना कि फॉर एग्जांपल अगर मैंने जो प्रीसेट पैरामीटर्स है वहाँ पर रिस्पायरेटरी रेट मैंने क्या लगाया है वो 18 किया है और जो पेशेंट ब्रीथिंग की इनिशिएशन कर रहा है वो 20 पे कर रहा है ना, तो यहाँ पर क्या हो गया कि पेशेंट का जो ब्रीथ है वो हायर रेट हो गया देन प्रीसेट नंबर ऑफ ब्रीथ पर मिनट। तो इससे फिर एडवर्स इफेक्ट भी होगा ना, वो फर्दर हम डिस्कस करेंगे कि इससे फिर क्या साइड इफेक्ट आता है। फिर कह रहे कि टोटल नंबर ऑफ रिस्पायरेटरी जो रेट है, अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर आपसे कह दूँ कि टोटल रिस्पायरेटरी रेट यहाँ पर पेशेंट का क्या होगा, तो यहाँ पर तो हमारे साथ जो रिस्पायरेटरी रेट है वो 2 आते हैं। एक है पेशेंट के जो स्पॉन्टेनियस रिस्पायरेटरी रेट है और दूसरा जो प्रीसेट पैरामीटर्स है उस पर जो हमने रिस्पायरेटरी रेट वो पुट किया है तो वो है, तो उन दोनों को हम प्लस करेंगे हमारे साथ टोटल रिस्पायरेटरी रेट आ जाएगा। फिर कह रहे कि असिस्ट कंट्रोल मोड वो मैंडेटरी है, मैंडेटरी मीन के फुली कंट्रोल्ड है, वेदर अगर पेशेंट स्पॉन्टेनियस ब्रीथ कर भी रहा हो या मैंडेटरी ब्रीथ भी कर रहा हो तो उन दोनों ब्रीथ को क्या करता है वेंट वो फुली सपोर्ट करता है। इफ द पेशेंट विशेस टू ब्रीथ फास्टर ही और शी कैन ट्रिगर द वेंटिलेटर एंड रिसीव अ फुल वॉल्यूम ब्रेथ। फॉर एग्जाम्पल अगर पेशेंट वो फ्रीक्वेंटली ब्रीथिंग कर रहा हो और फ्रीक्वेंटली वो क्या कर रहा हो वेंट को ट्रिगर दे रहा हो, तो वेंट जो प्रीसेट पैरामीटर्स होते हैं वो बार बार पेशेंट को प्रीसेट पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग ही एयर है वो डिलीवर करेगा। फिर कह रहे कि ये इनिशियल मोड में ऑफ वेंटिलेशन है और ये हम कब यूज़ करते हैं, जब पेशेंट बहुत ज़्यादा वीक हो और वो इस एबल ना हो कि वो खुद ब्रीथिंग कर सके। ज़्यादातर जो है अगर फॉर एग्जांपल वो डायरेक्ट एनेस्थीसिया से आ जाए पोस्ट ऑपरेटिव हो तो उसी टाइम हम पेशेंट को फिर असिस्ट कंट्रोल मोड पे डालते हैं। यहाँ पर अब डिसएडवांटेजेस की बात आ गई कि हाइपर वेंटिलेशन, तो हाइपर वेंटिलेशन अब किस तरह है, मैंने पहले एक पॉइंट बताया था कि इससे पहले साइड इफ़ेक्ट आता है, तो वो साइड इफ़ेक्ट के लिए अगर फॉर एग्जांपल पेशेंट है वो बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली क्या कर रहा है इनिशिएशन ऑफ ब्रीथिंग कर रहा है, तो जैसे ही वो ब्रीथिंग स्टार्ट करना शुरू कर देता है ना तो जो ट्रिगर है मशीन में तो वो ट्रिगर क्या वो एक्टिवेट हो जाता है। जब वो एक्टिवेट हो जाता है जो भी प्री सेट पैरामीटर्स होते हैं वो डायरेक्ट पेशेंट को डिलीवर हो जाते हैं। तो इससे क्या हो गया हाइपर वेंटिलेशन ओवर डिस्टेंशन ऑफ एल्वियोलाई हो गया, क्योंकि फ्रिक्वेंटली वो ब्रीथिंग कर रहा है और फ्रिक्वेंटली बार बार उसे और फ्री सेट वॉल्यूम बिल्कुल फुली डिलीवर होते हैं, तो हाइपर वेंटिलेशन के चांसेस आ जाते हैं इसमें। अब सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेटर में क्या है, यहाँ पर अब बात कर रहे हैं ना कि प्रीसेट पैरामीटर्स क्या होंगे, एक्सपायरेटरी रेट और टाइडल वॉल्यूम और FI2 ये प्रीसेट पैरामीटर्स यहाँ पर होंगे। यहाँ पर 2 काइंड ऑफ ब्रीथ है, एक है स्पॉन्टेनियस ब्रीथ और दूसरा है मैंडेटरी ब्रीथ।
तो अब यहाँ पर जो स्पॉन्टेनियस ब्रीथ पेशेंट ले रहा हो, वेंट उसे कंट्रोल नहीं करेगा, वेंट उसे असिस्ट नहीं करेगा और ना ही उसे सपोर्ट देगा। स्पॉन्टेनियस ब्रीथ वो पेशेंट अपने एबिलिटी के हिसाब से ले रहा है, अपनी एबिलिटी के बेस पे ही वो पेशेंट ले रहा है स्पॉन्टेनियस ब्रीथ। जो मैंडेटरी ब्रीथ है वेंट उसे कंट्रोल करता है। अब कह रहे कि इन बिटवीन द वेंटिलेटर डिलीवर्ड ब्रीथ द पेशेंट इज एबल टू ब्रीथ स्पॉन्टेनियसली एट हिज ओन टाइडल वॉल्यूम एंड रेट विद नो असिस्टेंस फ्रॉम द वेंटिलेटर। वो मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर लिया कि अगर फॉर एग्जांपल पेशेंट स्पॉन्टेनियसली ब्रीथ कर रहा हो तो वो अपने ही टाइडल वॉल्यूम के हिसाब से और रेट के हिसाब से वो क्या कर रहा हो, ब्रीथिंग ले रहा है और वेंटिलेटर कोई भी असिस्टेंस उसे नहीं देता। However, unlike the AC, any breath take above the set rate or spontaneous breath taken through the ventilator circuit। तो यहाँ पर कह रहे कि जिस तरह हमने असिस्ट कंट्रोल मोड में बताया, तो वहाँ पर अगर पेशेंट वो खुद इनिशिएशन ऑफ ब्रीथिंग कर रहा हो और जो प्री सेट पैरामीटर से उससे ज़्यादा भी कर रहा हो, तो तब भी वो क्या करता है, मशीन को ट्रिगर करता है और प्री सेट उसे डिलीवर करता था। हमें कह रहे कि टाइडल वॉल्यूम ऑफ दीज पैरामीटर्स कैन वेरी ड्रास्टिकली फ्रॉम द टाइडल वॉल्यूम सेट ऑन द वेंटिलेटर। तो यहाँ पर क्या है कि हमने कहा ना कि हम इसमें प्री पैरामीटर्स क्या होते हैं, वो टाइडल वॉल्यूम हो गया, फ्लो रेट हो गया और FI2 हो गया। तो अब एक पॉइंट यहाँ पर इस तरह आता है, जो टाइडल वॉल्यूम है ना वो मैंडेटरी जो ब्रीथ है उसके लिए फिक्स्ड है, वो तो हमने फिक्स्ड किया हुआ है, वो से देगा। लेकिन जो स्पॉन्टेनियस ब्रीथ पेशेंट ले रहा है तो उस टाइम वो टाइडल वॉल्यूम वेरिएट करेगा। क्यों? क्योंकि वो पेशेंट के हिसाब से, उसकी एबिलिटी के हिसाब से, उसके स्पॉन्टेनियस ब्रीथ के हिसाब से चेंज होगा। तो यहाँ पर ये बात हो रही है। फिर एडिंग द प्रेशर सपोर्ट ड्यूरिंग द स्पॉन्टेनियस ब्रीथ कैन मिनिमाइज द रिस्क ऑफ इंक्रीज वर्क ऑफ ब्रीथिंग। इस तरह मैंने कहा ना कि स्पॉन्टेनियस ब्रीथ को वेंट वो सपोर्ट नहीं करता, ना ही असिस्ट करता है, लेकिन ये है ना कि मिनिमली या पार्शली जो है ना उसे फिर प्रेशर सपोर्ट वो देता है। अगर जब हम चाहते हैं कि पेशेंट जो है ना वो उस पर जो वर्क ऑफ ब्रीथिंग है वो मिनिमाइज हो सके, इतना ज़्यादा इंक्रीज़ ना हो, तो तब प्रेशर सपोर्ट वो पार्शली प्रोवाइड कर देता है। फिर कह रहे कि वेंटिलेटर ब्रीथ आर सिंक्रोनाइज्ड विद द पेशेंट स्पॉन्टेनियस ब्रीथ। सिंक्रोनाइज मीन के मैच होगा, ये नहीं है कि फॉर एग्जांपल अभी पेशेंट स्पॉन्टेनियस ब्रीथ ले रहा है और डायरेक्टली कंप्लीट भी ना हो उसका स्पॉन्टेनियस ब्रीथ और मैंडेटरी जो ब्रीथ है वो स्टार्ट हो जाता है। नहीं, अगर पेशेंट जो है ना स्पॉन्टेनियस ब्रीथ जिस टाइम तक वो ले रहा होता है तो ठीक है, लेकिन जैसे ही स्पॉन्टेनियस ब्रीथ उसकी एफर्ट्स कम होने लगते हैं तो फिर जो मैंडेटरी ब्रीथ है वो स्टार्ट होना शुरू कर देते हैं। अब ये है ना कि यूज़ टू वीन, ये हम कौन सी सिचुएशन में यूज़ करते हैं, टू वीन द पेशेंट फ्रॉम मैकेनिकल वेंटिलेशन। जब पेशेंट को वीनिंग पे डालते हैं, वीनिंग एक ऐसा फिनोमेना है कि उसमें हम जब चाहते हैं कि हाँ फॉर एग्जांपल अब ये पेशेंट एबल है इस बात का, अब ये पेशेंट एबल है कि वो खुद ब्रीथिंग कर लेना, तो फिर स्लोली, और ये नहीं कि हम डायरेक्टली उससे वेंट हटा लेते हैं कि हाँ अब ये एबल है, नहीं, स्लोली और ग्रेजुअली हम क्या करते हैं, पेशेंट को फिर जो उसके एफर्ट्स है ना वो ज़्यादा कर लेते हैं और एट द एंड फिर वो फुली जो है ना इंडिपेंडेंट हो जाता है और ख़ुद ब्रीथिंग कर सकता है। तो वीनिंग उस फिनोमेना को कहते हैं कि ये एक ऐसा प्रोसेस है कि जिसमें हम स्लोली और ग्रेजुअली पेशेंट के जो स्पॉन्टेनियस ब्रीथ टाइमिंग है ना तो वो ज़्यादा करते हैं। हमें फिर प्रेशर मोड पे आते हैं। तो प्रेशर मोड में प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन है, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन है, CPAP है और PEEP है और BiFAP है। तो अब कंट्रोल मोड में क्या है कि कंटिन्यूस मैंडेटरी वेंटिलेशन है और प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन मोड है। कंटिन्यूस मैंडेटरी वेंटिलेशन में क्या होगा कि वेंटिलेशन इज़ कम्प्लीटली प्रोवाइड बाय द मैकेनिकल वेंटिलेशन विद द प्रीसेट। वही कंटिन्यूस मैंडेटरी वेंटिलेशन में यही ना कि जो मैंडेटरी हम किसे कहते हैं कि जो फ्री सेट फुली डिलीवर्ड या फुली कंट्रोल्ड ब्रीथिंग जो प्रोवाइड हो रहा हो पेशेंट को, लाइक जो टाइडल वॉल्यूम है, रिस्पिरेटरी रेट है या FI2 है, हमने जो सेट किए हैं वही पेशेंट को प्रोवाइड होगा। वेंटिलेटर टोटली कंट्रोल द पेशेंट वेंटिलेशन के, इसने टोटली पेशेंट के जो ब्रीथिंग है उसको कंट्रोल किया हुआ है और पेशेंट जो है ना वो खुद ब्रीथिंग स्पॉन्टेनियसली नहीं कर सकता, ना ही इनिशिएट करता है। तो असिस्ट कंट्रोल और यहाँ पर जो CMV है इसमें थोड़ा बहुत डिफरेंस है। किस तरह? कंटिन्यूस मैंडेटरी वहाँ पर क्या था कि पेशेंट एफर्ट थोड़ा बहुत कर रहा है, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, वो इनिशिएशन ऑफ ब्रीथिंग भी यहाँ पर नहीं कर रहा है और ना ही वो क्या स्पॉन्टेनियसली ब्रीथ कर सकता है। यहाँ पर पेशेंट बिल्कुल फुली क्या होता है, वेंट पे ही डिपेंडेंट होता है। जो प्रीसेट टाइडल वॉल्यूम है, फ्लो रेट है और ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन है वो हमने वेंट पे सेट किए होते और वही पेशेंट को प्रोवाइड हो रहे होते हैं। फिर है कि प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन है। फिर क्या है कि प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेटर हम कौन से सिचुएशन में देते हैं? If the compliance is decreased and the risk of barrel trauma is high, it is used when the patient has a persistent oxygen problem despite a high FI2 and high level of PEEP।
सकते हैं। इंस्पायरेटरी यहाँ पर कह रहे कि जो PCV है तो वो हम कौन सी सिचुएशन में लेते हैं, अगर कंप्लाइंस वो डिक्रीज़ हो। कंप्लाइंस क्या है और मैंने पहले बता दिया था कि स्ट्रेचिंग पावर ऑफ लंग्स, तो अगर वो डिक्रीज़ हो तो स्टिफनेस वहाँ पर, अगर लंग में स्टिफनेस हो और वो स्ट्रेचिंग पावर उसमें कम हो और हम उसे जो है ना मींस जिस तरह मैंने कहा था कि अगर फॉर एग्जांपल लंग में स्टिफनेस होना तो उसके लिए फिर ज़्यादा प्रेशर चाहिए ना, तो अगर ज़्यादा प्रेशर उसे प्रोवाइड होगा तो फिर तो बेरोट्रोमा होगा वहाँ पर। तो उसी बेरोट्रोमा से बचने के लिए हम क्या करते हैं, PCV पे पेशेंट डालते हैं ताकि जो स्टिफ लंग्स है ना उस पर वो प्रेशर ज़्यादा ना हो और बेरोट्रोमा जो है ना उसकी वो रिस्क कम हो जाए। फिर सेकंड पे कह रहे हैं ना कि परसिस्टेंट ऑक्सीजनेशन प्रॉब्लम हो, अगर रिफ्रैक्टरी हाइपोक्सीमिया हो ना, इवन हाई FiO2 भी हो और हाई लेवल ऑफ पीप भी हो और फिर भी पेशेंट जो है ना उसकी ऑक्सीजनेशन में प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पर अगर ऑक्सीजनेशन में प्रॉब्लम के कोई रेजिस्टेंस है ना, तो अगर रेजिस्टेंस होगा और फिर भी हम ज़्यादा वो प्रेशर जो है ना वो अकॉर्डिंग टू द रेजिस्टेंस ज़्यादा प्रोवाइड होगा ना, तो फिर क्या होगा, फिर बेरोट्रोमा के चांसेस होंगे। तो इन दोनों सिचुएशन में हम फिर PCV करते हैं, PCV पे डालते हैं पेशेंट को। कह रहे कि इंस्पायरेटरी लेवल है, मींस के PCV में हम कौन से जो पैरामीटर्स है वो सेट करते हैं। इंस्पायरेटरी प्रेशर लेवल हो गया, इसके अलावा इंस्पायरेटरी रेट हो गया और इंस्पायरेटरी टू एक्सपायरेटरी जो रेशो है वो हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। फिर कह रहे कि हमने फ्लो रेट की बात यहाँ पर कर रहे हैं, जिस तरह मैंने पहले बता दिया था, थोड़ा बहुत इसके बारे में मैंने बताया था कि जो PCV है उसमें जो इंस्पायरेशन है ना, तो इंस्पायरेशन इनिशिएशन में क्या होता है, वो बिल्कुल जो फ्लो है उसका बहुत ज़्यादा होता है, मीन के जो डिज़ायर वॉल्यूम है उस तक पहुंच जाता है और फिर बाद में प्रेशर वो बिल्कुल कांस्टेंट हो जाता है। नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन में भी हम जब अगर इंस्पायरेशन कर रहे हैं ना, तो इंस्पायरेशन इनिशिएशन में क्या होता है, वो ज़्यादा होता है, मीन के बिल्कुल फ्लो रेट उसका बहुत स्पीड बहुत ज़्यादा होता है और फिर धीरे धीरे फिर वो कम होता रहता है। तो यहाँ पर भी वही मैकेनिज्म मीन के फिजियोलॉजिकल डिसेलेरेटिंग पैटर्न बता रहा है, फिजियोलॉजिकल जो फिनोमेना है वही बता रहा है कि प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन में क्या है, द ब्रीथिंग गैस फ्लोज अंडर द कांस्टेंट प्रेशर इनटू द लंग, के वो कांस्टेंट प्रेशर के अंडर पेशेंट को जो फ्लो है वो जा रहा है एयर का। सेलेक्टेड जो इंस्पायरेटरी टाइम है उसमें द फ्लो इज़ हाईएस्ट एट द बिगिनिंग ऑफ इंस्पायरेशन, जब बिल्कुल लंग्स एम्प्टी होते हैं वहाँ पर वॉल्यूम नहीं होता, तो बिगिनिंग में क्या इंस्पायरेशन हाई होता है और एज द प्रेशर इज़ कांस्टेंट द फ्लो इज़ इनिशियली हाई, और कांस्टेंट प्रेशर कांस्टेंट होता है लेकिन जो फ्लो होता है वो इनिशिएशन ऑफ इंस्पायरेशन में ज़्यादा होता है और फिर बाद में जो जैसे ही लंग्स में वॉल्यूम फिलिंग हो रही होती है ना, तो फिर धीरे धीरे वो डिक्रीज़ होने लगता है। लाइक द वॉल्यूम कंट्रोल PCV इज़ अ टाइम कंट्रोल, लाइक जिस तरह हमने वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन के बारे में बताया था, तो ये भी टाइम कंट्रोल है। टाइम कंट्रोल किस तरह है कि हमने यहाँ पर जो प्रीसेट प्रेशर डाला है, जैसे ही जो प्रीसेट प्रेशर है वो पेशेंट को डिलीवर हो जाए तो इंस्पायरेटरी जो फेज़ है वो एंड हो जाता है। फिर एडवांटेजेस ऑफ प्रेशर लिमिटेशन क्या है, इसमें ये है ना कि रिडक्शन ऑफ पीक प्रेशर एंड देयरफॉर द रिस्क ऑफ बेरोट्रोमा एंड ट्रेकियल इंजरी नहीं होगी। तो यहाँ पर जो प्रेशर वो हमने सेट किया होता है तो वो तो पीक पे नहीं जाएगा ना, वो तो लिमिट से आगे नहीं जाएगा, हिट नहीं करेगा, तो यहाँ पर बेरोट्रोमा और ट्रेकियल इंजरी के रिस्क कम होंगे। इफेक्टिव वेंटिलेशन होगा, इफेक्टिव वेंटिलेशन इस तरह है कि अगर पेशेंट को जो डिज़ायर्ड अमाउंट ऑफ वॉल्यूम है, जो भी डिज़ायर्ड अमाउंट ऑफ इंस्पिरेशन है वो प्रोवाइड हो रही है लेकिन साथ में प्रेशर तो नहीं है, तो वो इफेक्टिवली अपनी वेंटिलेशन या ऑक्सीजनेशन कर सकता है और इससे गैस एक्सचेंज भी इम्प्रूव होगा। फिर कह रहे कि टाइडल वॉल्यूम PCV में क्या होता है, वो वेरी होता है, वो मैंने ऑलरेडी बता दिया था कि यहाँ पर बार बार इसके जिक्र है कि यहाँ पर टाइडल वॉल्यूम वो वेरी होता है वो 2 फैक्टर्स के हिसाब से। फिर कह रही कि सेडेशन एंड द यूज़ ऑफ न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट आर फ्रिक्वेंटली इंडिकेटेड बिकॉज एनी पेशेंट रिलेटेड एसिंक्रोनी यूज कि जब भी हम पेशेंट को वेंट पे डालते हैं तो सेडेशन और रिलैक्सेंट ज़रूर देते हैं। क्यों, अगर हम ये नहीं देते ना तो फिर पेशेंट और वेंट उसमें एसिंक्रोनी आ जाती है, मीन मिसमैचिंग पेशेंट और वेंटिलेटर में आता है, उससे फिर क्या होता है ऑक्सीजन सैचुरेशन ड्रॉप होने लगती है। फिर कह रहे कि दिस इज स्पेशली ट्रू व्हेन इनवर्स रेशियो आर यूज्ड द अननेचुरल फीलिंग ऑफ दिस मोड अपॉन रिक्वायर मसल रिलैक्सेंट टू इंश्योर पेशेंट वेंटिलेटर सिंक्रोनी। ये जो हम बात कर रहे हैं ना कि पेशेंट और वेंटिलेटर एसिंक्रोनी आती है, तो ये ज़्यादातर कौन सी सिचुएशन में आती है, जब जो इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन जो रेशो है ना, अगर हम उसको इन्वर्स कर ले, नॉर्मल जो इंस्पायरेशन टू एक्सपायरेशन जो साइकिल है ना, तो उसमें इंस्पायरेशन वो 1 होगा तो एक्सलेशन वो क्या होगा, वो 2 होगा। लेकिन जब हम इसे इन्वर्स कर ले तो इन्वर्स कंडीशन में क्या होगा, इन्वर्स कंडीशन में हम इंस्पायरेशन फेज को लॉन्गर करते हैं या ग्रेटर करते हैं देन एक्सलेशन फेज से।
इन्वर्स रेशो वेंटिलेशन में क्या है कि मोड रिवर्सेस दिस रेशो के जो इन्वर्स रेशो वेंटिलेशन मोड में ये है ना कि जो नॉर्मल इंस्पिरेशन एक्सलेशन जो रेशो है ना वो इन्वर्ट या रिवर्स हो जाता है। उसमें इंस्पिरेटरी जो टाइम है वो इक्वल या लॉन्गर होता है देन एक्सपिरेटरी टाइम से ज़्यादा। इन्वर्स IE रेशो आर यूज इन कंजंक्शन विद, ये हम PCV के साथ भी करते हैं ताकि ऑक्सीजनेशन इम्प्रूव हो सके। क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल पेशेंट है उसके लंग्स स्टिफ है, सही है, या इसके अलावा जो ऑक्सीजनेशन है उसको वो प्रॉब्लम आ रहा है और ज़्यादा ऑक्सीजनेशन की डिमांड है उसे, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इंस्पिरेशन जो फेज़ है उसको प्रोलॉन्ग करते हैं ताकि पेशेंट का जो ऑक्सीजनेशन का डिमांड है वो पूरा हो सके। फिर कह रहे हैं कि एज एक्सपायरेटरी टाइम इज़ डिक्रीज वन मस्ट मॉनिटर फॉर द डेवलपमेंट ऑफ हाइपर इन्फ्लेशन एंड ऑटोपीप। अगर एक्सपायरेटरी टाइम है वो डिक्रीज़ कर ले हम, अगर एक्सलेशन फेज़ हमने कम कर लिया ना तो बार बार इन्हेलेशन हम करते हैं और एक्सलेशन टाइम के लिए तो प्रॉपर जो एयर है वो बॉडी से आउट नहीं होगा, वो उधर ही रह जाएगा। अगर उधर ही रह जाएगा तो फिर हाइपर इन्फ्लेशन या ऑटोपीप होगा। ऑटोपीप में क्या है, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर। पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर क्या है, आफ्टर द एक्सलेशन जो भी एल्वियोलाई में एयर रह जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं, पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर कहते हैं। तो जब अगर एक्सलेशन टाइम कम हो जाए तो फिर प्रॉपर्ली वो एयर एक्सेल नहीं होगा और वो सारा उधर रह जाएगा, तो इससे हाइपर इन्फ्लेशन होता है या ऑटोपीप होता है। रेगुलर एल्वियोलाई वो ओवर डिस्टेंडेड होगा और वहाँ पर बेरोट्रोमा भी आकर हो सकता है क्योंकि जो पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर है वो ओवर एक्सीड हो जाता है। तो यहाँ पर क्या है, वॉल्यूमर ट्रोमा भी हो सकता है और बेरोट्रोमा भी हो सकता है। When the PCV mode is used, the mean airway and intrathoracic pressure rises। यहाँ पर क्या कि जब भी हम PCV मोड यूज़ करें तो वहाँ पर एयरवे और इंट्राथोरेसिक प्रेशर है वो राइज़ होता है। क्यों राइज़ होता है, क्योंकि और यहाँ पर ऑक्सीजनेशन इम्प्रूवमेंट के लिए हम क्या करते हैं, इंस्पिरेटरी फेज़ को प्रोलॉन्ग करते हैं। जब इंस्पिरेटरी फेज़ को हम प्रोलॉन्ग करते हैं तो वो हाइपर या इन्फ्लेशन या ओवर डिस्टेंशन ऑफ एल्वियोलाई आकर होता है। जब ओवर डिस्टेंशन हो जाता है तो इंट्राथोरेसिक प्रेशर इंक्रीज़ होता है जिससे क्या जो हार्ट है वो सप्रेस हो जाता है। जब हार्ट सप्रेस होता है तो फिर वीनस रिटर्न कम होगा, तो वीनस रिटर्न कम होगा तो कार्डियक आउटपुट और ऑक्सीजन डिलीवरी नहीं होगी। यहाँ पर ये इस तरह है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि जब भी पेशेंट PCV मोड पे हो तो हमने हीमोडायनेमिक जो स्टेटस है वो ज़रूर चेक करना है, क्योंकि यहाँ पर मैंने बता दिया, मैकेनिज्म का बता दिया, तो फिर उसमें क्या क्या होगा। यूज़ टू लिमिट द प्लेटो प्रेशर दैट कैन काज बेरोट्रोमा एंड सेवियर ARDS, के हमने जो प्लेटो प्रेशर मींस के जो पीक प्रेशर है उसको लिमिट करना है ताकि बेरोट्रोमा ना हो और सेवियर ARDS ना हो। फिर कह रहे हैं कि प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन में अब क्या है, वो तो हमने प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन की बात की, अब सपोर्ट की बात है। ये सपोर्ट बिल्कुल जिस तरह मैंने SIMV में एक बात कही थी कि स्पॉन्टेनियस ब्रेथ में हम पेशेंट को क्या करते हैं, मिनिमल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, तो ये वही है। यहाँ पर कह रहे कि द पेशेंट ब्रीथ के वो खुद स्पॉन्टेनियसली ब्रीथ कर रहा है, लेकिन ये एक प्री डिटरमाइंड अमाउंट ऑफ प्रेशर उसको देता है इंस्पिरेशन के दौरान। Pressure support ventilation augments the patient's spontaneous breath and with the positive pressure boost during inspiration। वही बात है, help to overcome airway resistance and reduce the work of breathing, ताकि जो resistance हो वो overcome हो और साथ में जो patient की breathing work है वो reduce हो सके। ये हम कौन से पेशेंट के लिए करते हैं, अगर स्मॉल स्पॉन्टेनियस टाइडल वॉल्यूम हो एंड डिफ़िकल्ट टू वीन पेशेंट हो। स्मॉल स्पॉन्टेनियस टाइडल वॉल्यूम अगर हो ना और डिफ़िकल्ट वीन पेशेंट हो तो इसके लिए हम फिर प्रेशर सपोर्ट वो प्रोवाइड करते हैं। तो ये कब है, लाइक फॉर एग्जांपल अगर पेशेंट है वो स्पॉन्टेनियसली ब्रीथ कर रहा है तो उस टाइम पे वो बिल्कुल फ्रिक्वेंटली ब्रीथ करे ताकि जो वॉल्यूम है वो से प्रोवाइड हो सके। या पेशेंट है वो डिफ़िकल्ट टू वीन हो तो तब हम PCV देते हैं। फिर कह रहे कि पेशेंट मस्ट इनिशिएट ऑल द प्रेशर सपोर्ट ब्रीथ के, हमने पेशेंट जो है वो खुद इनिशिएट करता है सारे प्रेशर सपोर्ट ब्रीथ। प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन क्या है, ये हम दूसरे मोड के साथ कंबाइन में भी देते हैं या स्पॉन्टेनियस या अलोन भी हम ये मोड प्रोवाइड करते हैं। The patient efforts to determine the rate of inspiratory flow and tidal volume, के पेशेंट जो एफर्ट्स है ना उससे हम ये डिटरमाइन कर सकते हैं कि पेशेंट जो रिस्पायरेटरी रेट हो गया, जो इंस्पिरेटरी फ्लो और टाइडल वॉल्यूम है उससे हम डिटरमाइन करते हैं कि पेशेंट का एफर्ट कितना लग रहा है। इन PCV द इंस्पायर्ड टाइडल वॉल्यूम एंड द रिस्पायरेटरी रेट मस्ट बी मॉनिटर्ड क्लोजली टू डिटेक्ट द चेंज इन द लंग कंप्लायंस, के हमने क्या करना है, जो इंस्पायर्ड टाइडल वॉल्यूम है और रिस्पायरेटरी रेट है उसको मॉनिटर करना है ताकि हमें पता चले कि हाँ लंग कंप्लायंस जो है ना उसमें कोई चेंजेस तो नहीं आ रही। अगर लंग कंप्लायंस वो इजीली हो रही है तो फिर ये दोनों बिल्कुल क्या होंगे, सेफ जोन में होंगे। लेकिन अगर लंग कंप्लायंस वो कम होगी तो फिर टाइडल वॉल्यूम और रिस्पायरेटरी रेट क्या हो गया, ड्रॉप आउट हो गया।
इट इज़ अ मोड यूज़ प्राइमरी फॉर वीनिंग। ये हम वीनिंग के लिए कौन सा मोड, पीसीवी मोड हम वीनिंग के लिए यूज़ करते हैं। फिर सी पेप हो गया, तो सी पेप में यहाँ पर कह रहे कि कांस्टेंट पॉजिटिव एयरवे प्रेशर ड्यूरिंग स्पॉन्टेनियस ब्रीथिंग। सी पेप में कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर है, तो नेम से ही जाहिर है कि यहाँ पर कांस्टेंट पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मीन के कांस्टेंट कंटिन्यूस उसे दे रहे हैं। सी पेप में इन्वेसिव भी है और नॉन इन्वेसिव भी है। फिर कह रहे कि यहाँ पर नर्स वो क्या करेगी, वो पेशेंट की एबिलिटी को चेक करेगी कि पेशेंट कितना स्पॉन्टेनियस ब्रीथ कर रहा है। और फिर सी पेप वो इंटूबेटेड और नॉन इंटूबेटेड पेशेंट दोनों के लिए होते हैं। और जिस तरह मैंने कहा कि इसमें हम वीनिंग मोड या नॉक्टर्नल वेंटिलेशन जिस तरह नेज़ल या मास्क हो गया तो उसी के हिसाब से भी कर देते हैं। पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर में अब क्या कह रहे हैं कि पॉजिटिव प्रेशर अप्लाइड एट द एंड ऑफ एक्सपायरेशन ड्यूरिंग द मैंडेटरी वेंटिलेटर या ब्रेथ है। तो पीप का मैंने ऑलरेडी बताया था कि पीप क्या है। पीप ये है ना कि फॉर एग्जांपल मैंने एक्सलेशन कर ली, उसके बाद एल्वेलाई में जो रिमेनिंग एयर है उसको हम पीप कहते हैं। कि पॉजिटिव प्रेशर अप्लाइड एट द एंड ऑफ के जो पॉजिटिव प्रेशर हम अप्लाई करते हैं एक्सपायरेशन के एंड में ड्यूरिंग मैंडेटरी या वेंटिलेटर ब्रेथ है। मैंडेटरी मीन के जो फ्री सेट प्रेशर होगा या इसके अलावा जो वेंटिलेट नॉर्मली जो पेशेंट का खुद स्पॉन्टेनियस का होगा तो उसे हम पीप कहते हैं। पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर जो है विद द पॉजिटिव प्रेशर मशीन ब्रेथ के पॉजिटिव पीप क्या है, ये पॉजिटिव प्रेशर मशीन ब्रेथ है। फिर यूज़ ऑफ सी पेप एंड पीप है कि ये कब कब यूज़ होगा, तो यहाँ पर कह रहे कि फॉर एग्जांपल जिस तरह मैंने कहा ना कि सी पेप और पीप क्या है, तो सी पेप ये है ना कि वो कंटिन्यूस जो है प्रेशर सपोर्ट पेशेंट को प्रोवाइड कर रहा था। और पीप में क्या था कि आफ्टर द एक्सलेशन जो प्रेशर हम अप्लाई करते हैं ताकि क्या हो, जो एल्वेलाई है वो बिल्कुल कोलैप्स ना हो और वहाँ पर रेजिडुअल एयर रहे ताकि वो एथलेक्टेसिस में ना जाए। तो एथलेक्टेसिस या कोलैप्स ऑफ एल्वेलाई से प्रिवेंशन के लिए ये यूज़ होता है। इसके अलावा एल्वेलाई कोलैप्स या एथलेक्टेसिस से ट्रीट करने के लिए गैस एक्सचेंज या ऑक्सीजनेशन को इम्प्रूव करने के लिए ताकि वहाँ पर जो भी स्टिफनेस हो, जो भी रेजिस्टेंस हो वो ओवरकम हो सके और प्रॉपर ऑक्सीजनेशन हो, इम्प्रूव हो जाए। हाइपोक्सीमिया रिफ्रैक्टरी टू ऑक्सीजन थेरेपी उसको ट्रीट करने के लिए। और पल्मोनरी एडिमा हो तो प्रेशर की वजह से क्या होगा, जो फ्लूइड वो एक्सपेल होंगे एल्वेलाई से और इसी तरह पेशेंट की ऑक्सीजनेशन है वो इम्प्रूव होगी। अभी नॉन इन्वेसिव बायलैटरल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर आता है, बायपेप आता है। तो बायपेप में क्या है कि नॉन इन्वेसिव फॉर्म है जिससे हम जो एयर है वो प्रोवाइड करते हैं डिफरेंट वेज से। नेज़ल मास्क हो गया, नेज़ल फ्रॉन्ग हो गया, फुल मास्क हो गया। द सिस्टम अलाउ द क्लिनिशियन टू सेलेक्ट 2 लेवल ऑफ पॉजिटिव प्रेशर। तो बायपेप में नेम से ही जाहिर है कि बायपेप मीन यहाँ पर हम क्या करते हैं, बायलैटरल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर होता है। बायलैटरल मीन के 2 लेवल पे एक है कि इंस्पिरेटरी जो प्रेशर सपोर्ट लेवल है, इंस्पिरेटरी पेस के लिए हम अलग प्रेशर देते हैं और जो एक्सपिरेटरी पेस है उसके लिए हम अलग प्रेशर जो है वो सेट करते हैं। तो बायपेप में यही है। बायपेप पे हमारे सारे मोड एंड होते हैं। तो अभी नेक्स्ट है वो है पैरामीटर्स और इसके अलावा जो वीनिंग हो गया और वेंटिलेटर ऑब्जेक्टिव वो रह गए हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर वो कवर होंगे। और क्योंकि मोड वो बहुत ज़्यादा थे ना तो इसलिए, और इसमें एक्सप्लेनेशन भी बहुत ज़्यादा थी, कन्फ्यूजन भी बहुत है क्योंकि उसमें पैरामीटर्स के जो सेटिंग वगैरह है। तो यहाँ पर मैं अपनी वीडियो एंड करती हूँ और साथ में आप लोगों की जो भी क्वेरी हो, कोई कंसेप्ट क्लियर ना हो यहाँ तक इस वीडियो में जो मैंने एक्सप्लेन किए हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और इंशाल्लाह जो भी आप लोगों की क्वेरी होंगी उसका आंसर आप लोगों को दिया जाएगा। थैंक यू सो मच।